हेलो दोस्तों, देवन राइड के एक और ब्लॉग में आपका स्वागत है। और आज हम आए हैं, मेरी जो फेवरेट लोकेशन है वो है बिंडावास लेक है, जो मेरे घर से 7 से 8 किलोमीटर की डिस्टेंस पे है। और आज आपसे बात करेंगे जो विंड ब्लास्ट की जो नॉइज़ बार बार फ़ोन में आ रही थी, और कई बार क्या होता है कि वीडियो रिकॉर्ड करते टाइम मेरी वॉइस है वो रिकॉर्ड नहीं हो पा रही थी। उसके लिए जो मैंने हेल्पिंग ऐप है वो डाउनलोड की थी। साथ में जो माइक सेटअप होता है, जैसे अपने जो ईयर प्लग्स होते हैं या फिर जो कैमरा जो के लिए जो या फिर फ़ोन को जैसे माउंट हम करते हैं, तो उसके रिगार्डिंग आपसे बात करेंगे, जो मैंने आपसे आपके साथ शेयर करनी थी। और उसी का ये सेकंड पार्ट है। तो होप के आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है। अगर नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को अपना प्रेस कर लें, ताकि लेटेस्ट जो अपडेट है वो आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। तो चलिए मिलते हैं आपसे वीडियो पे। तो दोस्तों, मैं जो अभी हेलमेट अपना यूज़ कर रहा हूँ वो वेगा का हेलमेट है, जो मैंने काफ़ी टाइम पहले है वो परचेज़ किया था। उस टाइम पे इसकी कीमत 2000 रुपये की आ रही थी। लेकिन इस टाइम पर अगर इसको हम परचेज़ करेंगे तो ये कम से कम 800 से 900 रुपये तक का आपको हेलमेट है मिल जाएगा। इसके साथ ही मैं जो है वीडियो जो है तब फ़ोन से जब अपना सेटअप करते हैं, तो उससे रिगार्डिंग मैंने एक्शन प्रो का ये जो है सेटअप है, मैंने वो परचेज़ किया था अमेज़ोन से। उसकी जो डिटेल है वो आपके साथ में लिंक है, वो आपको डिस्क्रिप्शन में मैं है वो शेयर कर दूँगा। इसको माउंट करना जस्ट सिंपल है, इजी टू यूज़ है। इससे पहले वो एक दोस्त ने मेरे को सजेस्ट किया था, एक यहाँ पे इसको चिपकाने का आता है ऐसे ही स्टैंड, लेकिन वो हमें नहीं मंगाना है, क्योंकि उसके बाद क्या होता है कि हेलमेट पूरा ख़राब हो जाता है और कई बार वो निकल भी जाता है। आप फ़ोन के साथ इसको माउंट करते हैं तो फ़ोन भी आपका सेफ़ रहता है, और ये बेटर तरीके से कनेक्ट हो जाता है। अगर ईजी टू यूज़ है, ईजी टू रिमूव है। इसको सेट करने का सिंपल सा तरीका है, इसके अंदर से हमें स्ट्रिप है, जो ये स्ट्रिप दे रखे हैं इसको एक्स्ट्रा से, इसके साथ में सिंपल इसको निकालना है और जस्ट इसके साथ प्लग इन करके इसकी जो क्लिप है उसको है वो बंद कर देनी है। चलिए मिलते हैं आपसे जब इसका मैं कंप्लीट सेटअप है वो मैं कर लेता हूँ। उसके बाद आपसे हमारा जो मोबाइल फ़ोन का जो सेटअप था वो हमारा कंप्लीट हो गया है। अब ये जो अपने पास हेलमेट है, इसके अंदर कोई एक्सटर्नल पैडिंग है वो दी गई नहीं है, और ये बिल्कुल फिक्स हेलमेट है, इसकी पैडिंग रिमूव नहीं होती है। इससे जो कॉस्टली हेलमेट आते हैं जिसकी कीमत रहती है 4500 से 5000 रुपये तक कीमत रहती है, उसके अंदर एक्स्ट्रा जो है पैडिंग दी जाती है, जिसके अंदर हम माइक्स हैं वो इंस्टॉल कर सकते हैं। बट अभी जो है जो बेसिक मैं बता रहा हूँ, बिगिनर अगर कोई यूट्यूब स्टार्ट कर रहा है तो उसको क्या होगा कि पहले तो वो फ़ोन से वीडियो शूट करेगा, देन नेक्स्ट उसको जो माइक होते हैं वो अपने ईयर प्लग्स हैं वो यूज़ कर सकते हैं। इससे पहले मैंने एक वीडियो शेयर किया था जिसके अंदर जो वॉइस है वो आप चेक करना चाहें तो कर सकते हैं। इसके साथ ही मैं एक वीडियो शेयर भी कर दूंगा आपको। अभी जैसे ही इसका सेटअप होता है, जैसे मैंने इसके अंदर किया है, थोड़ा एक सिंपल सा जो पैडिंग होता है उसके अंदर एक छोटा सा कट लगा के उसके अंदर जो पूरी लीड का जो वायर होती है उसको अंदर से सेट करके, और उससे आप जो है अपने जो वॉइस है माइक के जैसे अपनी जो ईयर प्लग होती हैं उसको आप यूज़ कर सकते हैं। और ये ज़्यादा जो होती है सिर के आसपास चुभता भी नहीं है ज़्यादा, और अपने पास जो माइक होती है उसकी एक प्रॉपर वॉइस आती है। तो ये कपड़ा रहता है माइक के अंदर, ये पैडिंग का कुशनिंग का एक काम करता है, जिससे क्या होता है कि वॉइस जो आपकी होती है उस पर विंड ब्लास्ट की और भी ज़्यादा होता है कि उसका बेनिफिट रहता है, और विंड ब्लास्ट आपको कम जो है सुनाई देता है। ठीक है, इसका मैं कंप्लीट इसके बारे में एक बार मैं इसको करके फिर आपसे वीडियो में कनेक्ट करता हूँ। तो हमारा जो माइक का सेटअप था वो हमारा हो गया है, ईयर प्लग्स वो हमने अच्छे से इसमें इंस्टॉल कर दिया है। आप देख सकते हैं इसमें कोई भी आपको गैप्स है वो आपको दिखाई नहीं दे रहे होंगे, ना ही आपका हेलमेट में कोई ऐसा इशू है कि आपकी जो पैडिंग है वो डैमेज होगी। इसके साथ ही जो माइक होता है, जो 3.5 mm जैक रहता है, वो मैं यूज़ नहीं कर सकता। इसके लिए मेरे को एक्स्ट्रा से एक OTG केबल होती है वो लेनी पड़ती है, क्योंकि वन प्लस के जो फ़ोन्स होते हैं, जो भी आपके अभी आ रहे हैं फ़ोन्स, उनमें कोई भी 3.5 mm जैक नहीं दिया जाता। साथ में एक प्रॉब्लम और भी आती है कि आप जब वन प्लस का आप कैमरा यूज़ कर रहे हैं फोटो ब्लॉगिंग के लिए, तो उस टाइम पे आप वन प्लस का कैमरा आप यूज़ नहीं कर पाते हैं। रीज़न मेरे को नहीं पता है उसका क्या है, कि वन प्लस का कौन सा ग्लिच है ये,
उसके लिए मेरे को एक हेल्पिंग ऐप है, उसको डाउनलोड करना पड़ता है वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए, जिसका नाम है ओपन कैमरा। और वो आपको ईजिली आपको फ़ोन के प्ले स्टोर पे भी अवेलेबल रहती है। उसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है, आपको उसको इंस्टॉल करना है, उसके साथ प्लग एंड प्ले करके आप अपनी वीडियो है उसको शूट कर सकते हैं। अब सेकंड प्रॉब्लम ये आ रही थी कि विंड ब्लास्ट को कैसे कम करना है। विंड ब्लास्ट को कम करने के लिए पहली ट्रिक होती है, आपका जो माइक होता है उसके चारों तरफ कोई कुशनिंग आप कर सकते हैं, कोई टेप आप लगा सकते हो, या फिर आपका जो फोम रहता है वो आप लगा सकते हो। एंड सेकंड थिंग ये रहती है कि आपके फ़ोन में कितने माइक्रोफोन हैं उनको आप कवर अप कर सकते हो। कवर अप कैसे करना है वो आपके साथ में एक छोटी सी क्लिप होती है, उसको ऐड करके आपको मैं एक्सप्लेन करता हूँ, ठीक है। उसके बाद आप अपनी वीडियो जो होती है उसको शूट करने के लिए आप एकदम से तैयार हैं। उसके बाद आपको सिर्फ अपना एंगल है, कैमरा एंगल है, उसको सेट करना होगा। आप 1 से 2 वीडियो को आप शूट करेंगे, 3 वीडियो शूट करेंगे, उसके बाद तुरंत 2 मिनट का वीडियो शूट किया, उसके बाद आपने अपना प्ले करके देख लिया आपका कैमरा एंगल कितना ख़राब जा रहा है, कितना अच्छा जा रहा है। वो ज़्यादा कुछ नहीं है, आपकी प्रैक्टिस होगी, उसके अकॉर्डिंग आप जो है वीडियो को आप अच्छे से कवर अप कर पाएंगे। ऐसा भी नहीं है कि आपको बिल्कुल सड़क को ही दिखाना है, ऐसा भी नहीं है आपको बिल्कुल इसको हवा में रखना है, कुछ दिख ही नहीं रहा है, ना आपको आपका बाइक आपकी दिख रही है, ना कुछ और आप दिखा पा रहे हो। तो आपको कैमरा एंगल का भी बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है वीडियो शूट करते टाइम। तो चलिए आपसे बाइक पे मिलते हैं, तो कैसी उसकी साउंड आ रही है और कैसे है वो झील है, इसके चारों तरफ एक ऑफ रोडिंग का एक ट्रैक है, वो भी आपको दिखाते हैं। इससे पहले मैंने एक वीडियो ड्रॉप की थी बिंडावास लेक के रिगार्डिंग। उस टाइम पे मेरे पास ना कैमरा है जो पोर्ट था, ना तो मेरे पास स्टैंड था, ना मेरे पास माइक कुछ था। उस टाइम पे आपको बता दूं मेरे एक हाथ में बाइक का हैंडल था और दूसरे मेरे हाथ में फ़ोन था। और वो बोलते हैं यूट्यूब का नया चैनल मेरा स्टार्ट हुआ था, खुशी इतनी थी कि मेरे को पहली वीडियो डालनी थी। वो खुशी के चक्कर में मैंने वो वीडियो शूट की थी। तो आप लोग ऐसा बिल्कुल भी मत करना ट्राई, बहुत अनसेफ था उस टाइम पे। अब मेरे को धीरे धीरे ये चीज़ें समझ में आ रही हैं कि हर एक चीज़ का एक सही वक्त होता है, उसको उसके अकॉर्डिंग ही करना चाहिए। तो चलिए आप सीधे बाइक पे मिलते हैं। अगर आपको देखना है कि आपके जो वीडियो ब्लॉगिंग होती है उसको सेटअप करने के लिए आपको जो कैमरा है, ओपन कैमरा जो मैंने आपको बताया था, उसको डाउनलोड करना है, तो आप सिंपल प्ले स्टोर पे जा सकते हैं। प्ले स्टोर पे आपको सर्च करना है ओपन कैमरा और आपके सामने खुल जाएगा सीधा, यही है ब्लू टिक में जो आपको दिख रहा है। इसको जैसे आप इसको ओपन करेंगे तो आपको ऐसा इसका इंटरफेस है वो आपको देखने को मिलता है। और ये आप देख सकते हैं झील आपको दिख रही है, इसके अंदर से कितना अच्छा आपको व्यू मिल रहा है। इसके ऊपर आपको अगर देखना है लेफ़्ट साइड में आपको इसकी मेमोरी है, फ़ोन की मेमोरी, वो आपको दिख जाएगी। और ये आपका टाइम है वो इसके साथ ही चल रहा है। तो इसके साथ आप अदर जो वीडियोस हैं उसको भी आप कैप्चर करना तो कर सकते हैं और आपको वॉइस की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो आपका अगर फ़ोन आप कोई भी आप यूज़ कर रहे हैं तो आप अपना गूगल सर्च करके चेक कर सकते हैं कि फ़ोन में कितने आपके माइक हैं वो प्लेस होते हैं और किस किस लोकेशन पे हैं। वो आप मॉडल नंबर आप डालोगे तो, और माइक्रोफोन आप सर्च कर लेना। तो उसको जस्ट बंद करने के लिए मैं यूज़ करता हूँ जो इलेक्ट्रिक सेलो टेप होती है, जो इलेक्ट्रिकल टेप आपको जो मार्केट में मिलती है, उसके माइक को कवर के बाहर से मैं उसको कवर कर देता हूँ। इससे क्या होगा कि जब बाइक आपकी चलती है तो विंड ब्लास्ट की नॉइस जो होती है वो जैसे 100% से घट के 50% पे आपकी आ जाती है। तो ऐसा नहीं है कि वो बिल्कुल ही ख़त्म हो जाती है, विंड ब्लास्ट की नॉइस ख़त्म होनी चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि आपने पूरी बाइक का जो सस्पेंस होता है वो आपने ख़राब कर दिया पूरी ट्रिप का ही। आप इसका कंप्लीट भी बंद कर सकते हैं, हो जाएगा बंद, बट फिर आपका मोटो ब्लॉगिंग पे मज़े नहीं आएंगे, ना आप उसको एंजॉय कर पाएंगे, ना आप वीडियो को एंजॉय कर पाएंगे, ना उससे आप रिलेट कर पाएंगे कुछ भी। अब आप इसको जस्ट अपने फ़ोन में अपना माउंट करें और अपना जो ब्लॉग है उसको आप स्टार्ट कर सकते हैं। जस्ट आपको कैमरा एंगल है उसको आपको सेट करना है, इसके अंदर सिंपली इसको सेट करना है। ध्यान रखिए कि आपका जो पावर बटन है और थोड़ा आपके जो वॉइस वॉल्यूम बटन है उनका थोड़ा आपको ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। इसको आपने जस्ट सिंपल सा आपने प्लग इन कर दिया है और अब हम अपनी जो व्लॉगिंग होती है उसको स्टार्ट करने के लिए बिल्कुल तैयार है। कि चल पड़ेगा। इसका जो एंगल होता है उसको आप बाइक पे बैठ के ही आप जब अपनी राइड स्टार्ट करते हैं तो उसको आप सेट कर पाएंगे और यहाँ से आपको देख लीजिए आप अच्छे से विजुअल भी हो पाएंगे, अच्छे से आपको जो रोड है उसका व्यू भी आपको मिलता रहेगा।
चलिए मिलते हैं बाइक पे। अभी जो आप सामने बाइक देख रहे हो वो अभी मैं ऑन कर रहा हूँ और इसी पे अपनी जो मोटो व्लॉगिंग है उसकी शूट हम इसी पे कर रहे हैं। और इसको भी मैंने रिसेंटली परचेज किया था बाइक को। अभी आप देख सकते हैं कि कैसा इससे व्यू है वो आपको मिल रहा है। जैसे ही आप बाइक पे बैठते हैं आप अपना एंगल है उसको एक सेट कर लीजिए और वी आर रेडी टू गो। आपको दिखाते हैं बिंडावास लेक। अभी आपको दिखाते हैं बिंडावास झील का एक अच्छा सा आपको व्यू दे देते हैं। अगर किसी को ऑफ रोडिंग से रिलेटेड आपको टॉपिक है उस पर बात करनी है, ऑफ रोडिंग किसी को करनी है, अच्छे व्यू आपको एंजॉय करना है, और ये एक बर्ड सेंचुरी भी है। और आपको बता दो आसपास की जितनी भी झील हैं उनमें सबसे अच्छे यहाँ पे बर्ड की जो स्पीसीज़ है वो देखी गई हैं। और यहाँ पे अप्रोक्सीमेटली अगर आप चेक करना चाहें तो 250 से 300 अलग अलग काइंड की जो स्पीसीज़ हैं वो बर्ड्स की आपको देखने को मिलेगी। और वीकेंड्स के ऊपर भी आपको अपना जो फैमिली टाइम है वो स्पेंड कर सकते हैं। यहाँ पे फैमिली लाइक पिकनिक आप कर सकते हो, घूमने अपना आना चाहें तो आ सकते हैं क्योंकि एटमॉस्फेयर अच्छा रहता है यहाँ पे। और बेसिकली अगर आपको आना है तो मॉर्निंग अर्ली राइज में आप आइए क्योंकि यहाँ से जो सनराइज़ का व्यू होता है वो एकदम मज़ेदार आपको मिलता है। अगर आपको देखनी है बिंडावास झील के अंदर आप क्या क्या आप देखना चाहें कि रास्ते कैसे हैं, आपके रास्ते आपको अच्छे से आपको मिल जाएंगे। जज्जर से अगर आप आते हो, अगर दिल्ली से आप आ रहे हैं तो आपका जज्जर से अप्रोक्सीमेटली 10 किलोमीटर के आसपास 10 से 12 किलोमीटर पड़ता है, तो आप वहाँ से भी आ सकते हो। और अगर आप जिधर से भी आप आना चाहें आप आ सकते हैं। गुड़गांव से हो गया अगर आप आना चाहें तो भी आप आ सकते हो। अगर आपको देखना है झील का व्यू आपको देखना तो झील का व्यू आप देख सकते हैं। और झील के एक तरफ आपको जो बड़ी नहर है वो दिख रही है। मतलब देखने का आपको अच्छे से यहाँ पे व्यू हैं वो आपको देखने को एकदम मस्त मिलेंगे। और हर टाइम आप ये भी सोच के बाइक है या मोटो व्लॉगिंग आप नहीं कर सकते कि आप वीडियो आप बना रहे हो और आपको उसके अंदर आपको बोलना है तो बी ऑनेस्ट, जो आपको लगे जो आपको बोलना चाहिए वो आप बोलते रहिए। कभी भी जब आपका माइंड अगर आप सेट है तो उस टाइम मैं सजेस्ट करता हूँ कि आपको वीडियो व्लॉगिंग करनी ही नहीं चाहिए। अगर मेंटली आप स्ट्रेस में हैं, आपको कोई प्रॉब्लम है, आपकी जॉब रिलेटेड कोई इश्यू है, फैमिली रिलेटेड कोई इश्यू चल रहा है, तो उस टाइम पे अपना जो वीडियो है उसको शूट ना करें। तो जिस टाइम आप कहीं क्या होता है कि मेंटली प्रॉब्लम होती है उस टाइम पे वीडियो शूट करने लगते हैं और वीडियो में फिर क्या होता है कि एक बोलते हैं प्रेशराइज्ड सीन हो जाता है कि आपको वीडियो शूट करना है, ये आपका काम है, काम नहीं बनाना है। वीडियो व्लॉगिंग को आपको काम नहीं बनाना है, आपको रास्ते भी इंजॉय करने हैं, ठीक है। तो मे भी शायद मेरी वॉइस है वो आपको क्लियर आ रही होगी अभी। और ये पूरा जो सेटअप था वो मैंने आपके साथ शेयर किया। लास्ट में आपके साथ एक चीज़ और मैंने शेयर की थी जिसमें कि मैंने आपको दिखाया कि टेप से मैंने माइक्रोफोन्स को बंद किया था क्योंकि जो फ्रंट से हवा आती है तो और आपका फ़ोन आपके कवर के अंदर है तो वो वॉइस रहती है वो आपकी एम्पलीफाई होके आपको सुनाई देती है, ठीक है। एम्पलीफायर के जैसे आपको साउंड जो इनहेंस होके सुनाई देती है विंड ब्लास्ट का, उसको कवर कर सकते हैं आप माइक को बंद करके। उसको करने का जो सिंपल तरीका था वो मैंने आपको बता दिया था कि टेप आप लगा सकते हैं उसके ऊपर, या फिर कोई आपको पता है कि कोई है इसका सॉल्यूशन तो वो आप कमेंट्स में शेयर कर सकते हैं। तो है गाइस, इस ब्लॉग में इतना ही आज के लिए। तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल। अगर आपने सब्सक्राइब कर लिया है तो वेल एंड गुड, एंड आप बेल आइकन भी दबा सकते हैं कि लेटेस्ट अपडेट हैं वो आपको मिलती रहें। तो स्टे कनेक्टेड, थैंक यू।